Zoom Digital Media में आपका स्वागत है। हमारे बच्चों ने इस किसी का वो स्टेज पे आके कलेक्ट कर लीजिए। शर्म आता है, दुख का बात है। हम हमारे बच्चों ने जिसको हम उम्मीद किया है बंद करो बोला, हम लोग ने बंद किया। जो बोला हम लोग ने मांगा माना, क्या नहीं किया हम लोगों ने, लेकिन पता चला कि हमारे उनका दुख दर्द को आप लोगों को बताएगा। आप लोग काइंडली सुनिए, हेलो सर। हाँ सर, आपको क्या लगता है कि नारायण बोइट में आपको ये इंसाफ मिलेगा? नारायण बोइट जो अगेंस्ट वाला टीम जिस प्रकार का जो डिमांड कर रहा है, मेरा हिसाब में 90% मिलना चाहिए। जो जो डिमांड है वो भी बहुत जेन्युइन है। तो सर ये हो पाएगा क्या जी? क्यों नहीं होगा, जेन्युइन है थोड़ी ना। ये लोग चोर किया है, चोर करने वाला अलग लोग है ना, उनको अरेस्ट करो। जो इनोसेंट लोग को क्यों हरासमेंट देना है? इसका जेन्युइन डिमांड जेन्युइन है। जो अबू अपार जितना भी जो बुरा बुजुर्ग लोग हैं उन लोग का आशीर्वाद है, पब्लिक का आशीर्वाद है, क्यों नहीं मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। सर अगर वो लोग अगर नहीं मानेंगे तो आप लोग दूसरा कदम आप लोग क्या उठाएंगे फिर? ज़रूर उठाएगा, कदम बहुत है। डेमोक्रेसी कंट्री है, हम लोग सोच के रखा है किस ढंग का करना है, ज़रूर करूँगा। और गवर्नमेंट भी मानना चाहिए, गवर्नमेंट तो हमारा पब्लिक का गवर्नमेंट है, मानना चाहिए। Last 6 months, but no impact, nothing of sort, no solution. The government is knowing, but they could have conducted inquiry. The impartial inquiry should have been conducted, and action should also have been taken, right earnest. Justice has been delayed. Justice has been denied to the experience and their parents. So that the future of Arunachal has been doomed. It is a spoil system of the state government here to the future generation. Though I could not remain silent spectator, I wanted to see that as parents and parents are coming here, they are coming here to express their solidarity on this matter. So I came here as a guardian, one of the guardians of this state. Arunachal, I may not be in power. I may not be in power as one of the senior guardians of the state. Therefore, I came here. I came here and attended this and participated there just to show my solidarity with the agitators and particularly show my support, unceasing support, solid and unceasing support to the cause of parents and aspirants. And therefore, my present presence is nothing else but only to show my sympathy and support to them. My heart is bleeding with deep anguish and distress. And really, justice should have been given long ago, but then not. In the process, an innocent, loyal government servant has also been brutally murdered. But they wanted to twist it, as you know, suicide. It was not suicide. Initially, I've said. But government, why government is playing all these things? I would like to see that government should, by that time also, if I were in position of the chief ministership, I could have resigned. Since then, but he is clinging to power till today. It's not good. And then his advisors, his family members should have also tendered that advice so that all this impasse could not have been avoided. It could have been avoided. And people are going, they have gone to the Delhi. Arunachal against corruption.
But then they also not heard by the central government. Prime Minister is there. And the double engine here, they also did not take any decision to redress it. So that way, I think only polling system is going on. This is not good for the future of our nation. With this, we have come to the end of our program. The beautiful and intelligent future generation of nation have been killed now. I think there should be some like-minded people should decide and advise in which way they should move ahead. Null and void. I think this is not required. Proper investigation is required, but then it should be jointly investigated. Parents, 50%, parent and aspirant, and then government agencies should 50%. They should jointly investigate. Because I totally lost my faith in government agencies. Maybe CBI, maybe SIB, maybe SB, and all these things. They are tools of the government, center or state government tools, main weapon. So weapon should also be shared by the parents, and they should not borrow. Parents and aspirants should not borrow the activists, so-called activists. Any activist can be bought with the help of money. So mafia system should immediately be stopped. There is mafia system is going on. It is not healthy for the future of Arunachal. I don't see any future in Arunachal if this continues. This is that I personally came here and attended all this day. That time also I attended, but I've given in Hindi, but then my Hindi is not that good. Anyway, I'm sorry that I'm giving you English. Many people may not understand English language. However, today people are very educated, enlightened people are also there. So no controversy is required. Null and void should be totally dropped. Proper inquiry should be conducted jointly. Parents and aspirants, the 50%, 50% government agencies. That way, I think it can find out some solution. Justice delayed is justice denied, but it should not delay further. Where there is will, there is way. If government want to do it, solve it, find out proper solution, lasting proper solution, there could be. Pema can take a decision, but people's life has, very valuable life has been taken away. No, to me, Gankar, he's no more. Can he be brought back by the government because of mishandling, inhandling of the situation? Can it be possible? Life after that life can come back, cannot come back. The children, they've been made orphan. Wives have been made widow and all this. So therefore, I'm telling them, without any proper delay now, they should not listen here and there. Punishment should be given to all people, those who are involved in it, this fiasco. And then, no argument, nothing of sort. And so, they should not have come in between. It should be given to the parents and the aspirants. And the like-minded people can also give support. This is what my person feels. Okay, thank you. They are very patriotic. They are courageously coming up. So, नाल इन बॉयज होने से तो चोर तो बच जाएगा और टैलेंटेड जो लेतर मिलने वाला बच्चा लोग भी नाल इन बॉयज में सुनामी में पूरा बह जाएगा तो नाल इन बॉयज वो जो ड्रंकन मोंग ना पी के ऐसे ऐसे करता है ऐसे वाला लोग का बात है नाल इन बॉयज में वो कोई कानून काम नहीं करेगा नाल इन बॉयज करना है तो सीबीआई को करो क्योंकि नाल इन बॉयज करने से तो कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होगा है ना और सिख को नाल इन बॉयज करो एनआईए जो नेशनल सिक्योरिटी को देखता है दोबार लोग को नाल इन बॉयज करो नाल इन बॉयज ऐसे नहीं होता है नाल इन बॉयज ये झूठ मूठ ऐसे बहानाबाज टाइम पास करने के लिए आप लोग का यूथ को एग्जाम देने से मना करने के लिए नाल इन बॉयज कर रहा है यूपीएससी से हम लोग जैसे तैसे एपीपीएससी पेमा गवर्नमेंट बना दिया एपीपीएसएस भी बना दिया उसका बाद फिर उन लोग हल्ला गुल्ला करके सेंटर में भेज दिया अभी जाओ एग्जाम दो 20% भी नहीं मिलेगा उसको
वो 80-20 से उन लोग 20 भी ले जाएगा, उन लोग कुछ बोलने नहीं सकेगा, यहाँ हल्ला करता है। तो अभी APCS आप लोग क्रैक होगा, ईमानदार लोग, फोकस करने वाले, स्पेशली ये लड़की लोग, लड़का लोग, मेरा यूथ को, अरुणाचल को, मेरा भी एक बेटा है SIM मिला है, तो लड़का लोग को हम सलाम करता है और पूजा करता है। हम लोग का होप एंड एस्पिरेशन लड़का लोग होता है फैमिली में, फेटरल केयर सोसाइटी में, लेकिन लड़का लोग 80-90% लोग लड़का लोग फोकस नहीं करता है सब्जेक्ट में। हमारा अरुणाचल का लड़की लोग 100% करेक्ट है, उन लोग एग्जाम भी ठीक से देता है, प्रिपरेशन भी ठीक से कर रहा है, उन लोग जहाँ तक का नॉलेज नहीं है, लड़का लोग का नॉलेज ज़्यादा है लेकिन फोकस नहीं कर रहा है, तो ये बहुत दुख का विषय होगा। और खाना पीना सादा उदा ये सब ड्रग्स वगैरह को छोड़ दो, अच्छा आदमी बनाओ, देश को चलाओ, आप लोग देश का खंबा है, आप लोग है तो देश है, नहीं तो देश खत्म हो जाएगा। यही हो कि आप यहाँ में क्यों इतना वो है, आप अपना ड्यूटी नहीं कर रहे क्या 6 महीना से? ऐसे गवर्नमेंट सर्वेंट यू मस्ट बी सेंसियर, यू मस्ट बी पंचुअल ऑन योर ड्यूटी। आप ऐसे नहीं है, आप यहाँ में एक्सपेरियंस का जैसे यहाँ में 6 महीना से ड्यूटी नहीं करके आप क्या कर रहा है? हाँ, ये कैपिटल में आप स्ट्रिक करके घूम रहे हैं, इसको गवर्नमेंट भी सवाल करना चाहिए। और इस तरह आप 2014 से डिमांड क्यों कर रहा है? डिमांड करना है तो सारा यहाँ अरुणाचल में 92 जब से ताकि जी ने एंट्री किया उसे डिमांड कीजिए ना। और अरुणाचल को इतना यहाँ में आप लोग सफा क्लीन करना चाहता है, करप्शन से फ्री चाहता है, तो यहाँ कितना बैकडोर अपॉइंटमेंट है, कितना बैकडोर जो बिना इंटरव्यू में ऑफिसर बन के रखा है, कितना बैकडोर से अपॉइंट करके नौकरी कर रहा है, तो इसको क्यों आवाज़ नहीं बोलता है? आप जो मेहनत करके लड़का पास किया उसको आप लोग हटाना जबरदस्ती बोलने से तो नहीं होता है, ये तो गलत है। इसलिए हम लोग भी उसको टोटली कंडम करता है, सपोर्ट नहीं करता है। और एक बार नल एंड वाइट शुरू कर देगा, आज आप लोग नल एंड वाइट शुरू कर देगा, कल को कोई भी लड़का का, कोई भी बच्चा लोग का, यंग कमिंग जनरेशन का लाइफ जो सिक्योर नहीं हो रहा है, वो भी जॉब मिलेगा। चलो बाद की बात, उसको भी जॉब मिलेगा, 10-20 साल उसका नौकरी हो गया फिर भी वो सिक्योर कभी फील नहीं करेगा, क्योंकि उसमें एक दो आदमी गलती से कोई अपना पेपर खरीद के जैसे भी करके घुसा होगा, तो उसको उसका वजह से एक दो आदमी का वजह से सारा मतलब कैंडिडेट जो क्वालिफाइड है, जो टैलेंट मिला हुआ, 5 साल का बाद, 10 साल का बाद नौकरी करने का बाद भी उसको आउट कर देगा, तो ये तो सिस्टम नहीं बनता है। दिस इज़ वेरी कंडनेबल डिमांड विच इज़ प्लेस बाय आवर पैन स्टेरिन कमिटी, जॉइंट स्टेरिन कमिटी अरुणाचल प्रदेश बोल के, और यहाँ में कुछ सोशल एक्टिविस्ट लोग वो कर रहा है, ये गलत है। तो यहाँ में जितना पेरेंट्स आया है, जो 12 पॉइंट को पूरा सपोर्ट है, लेकिन यहाँ में नल एंड वाइट का अगेंस्ट है, 9 पॉइंट जो पॉइंट नंबर 9 में है उसको टोटली सब अपोज है, अभी ऑल अरुणाचल अपोज है। और उस दिन जो कोई कोई जो पेरेंट्स जो मालूम नल एंड वाइट वाइट का मीनिंग मालूम नहीं होके, कोई स्टूडेंट लोग मालूम नहीं होके सपोर्ट किया अंधाधुंधा में, वो लोग पैसा भी दिया है बोला, और अभी वो लोग रियलाइज हो गया कि अभी अपना बेटा कोई बेटी को वो लोग मारने जा रहा था, इसलिए अभी वो लोग पूरा विद्रोह हो गया, अभी नल एंड वाइट को टोटली वो लोग सपोर्ट नहीं है। इसलिए मैं और ये और एक बात है इस पेरेंट लोग से मैं कहना चाहूँगा, अभी नल एंड वाइट आप लोग जबरदस्ती डिमांड करके नल एंड वाइट करा देगा तो यहाँ में आप लोग का समय बर्बाद हो रहा है, हाँ कल को कोर्ट कचहरी में चला जाएगा, 5-10 साल लागेगा आपका कोर्ट जाते जाते, और कोई APCS डिपार्टमेंट में एडवर्टीजमेंट होगा नहीं है, कोई इंटरव्यू नहीं होगा, कोर्ट जब तक क्लियर नहीं होगा सब जुदाइश होगा, तो कोई इंटरव्यू नहीं होगा। तो इसलिए मेरा एक्सपीरियंस लुक से भी रिक्वेस्ट है, आप लोग ये चीज़ को नल एंड वाइट को नहीं करना चाहिए, जो फेयर एंड फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन कराना चाहिए, CBI को पूरा डिमांड करके संगने से ताकि जेएनएम को नार्कोटिक टेस्ट कराना चाहिए, नार्कोटिक टेस्ट करेगा तो सब दूध का दूध पानी का पानी निकल जाएगा, उसमें कौन चोर ताकि जेएनएम किसको पेपर भेजाएगा, किसका ऑफिसर का साथ लेंगे वो पूरा फाइंड आउट हो जाएगा। इसलिए ताकि जेएनएम को इतना मेहनत तो जेल में नार्कोटिक टेस्ट नहीं करके क्यों रखा है? 4 डिग्री भी देना चाहिए उसको जरूरी पड़ने से, मेन इक्वेस यहाँ में ताकि जेएनएम है। इसलिए मैं लास्टली गवर्नमेंट से भी अपील करना चाहूँगा, ये चीज़ को आप लोग जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करना चाहिए, सॉल्यूशन में लाना चाहिए, जो यहाँ का पेरेंट्स अगेंस्ट नल एंड वाइट कमिटी टीम को बुला के उसका जो कमिटी है और जो पैन स्टेरिंग कमिटी है तेचीपुर तकब नालो जो अपना अपना सेल्फ दिखरा करके यहाँ में एसोसिएशन बनाता है, तो पब्लिक को यहाँ गुमराह कर रहा है, वो मिसलीड कर रहा है, वो लोग को भी बुलाना चाहिए, बुला के राउंड टेबल डिस्कस करके उसको एमिकेबली सॉल्यूशन लाना चाहिए मेरा हिसाब से। थैंक यू। मिसगाइड कर करके झूठ बोल बोल के ऐसे मीडिया में नहीं बोलना ना, हमारा लड़का को कभी बात किया नहीं है, अब इंडिविजुअल किसी को मजाक मस्ती में बोला होगा, आप लोगों को बोलेगा हम उसको बोला, वो लोग नहीं मान रहे, इसलिए पब्लिक आप लोग साथ दो,
ऐसे मिसगाइड मत कीजिए। जो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन चला रहा है, ये लाइव रिकॉर्ड सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है, आप लोग ऐसे झूठ मत बोले, हम वही बोले। आपका हिसाब से वो लोग आपको कभी भी अप्रोच नहीं किया है? नहीं, कहा अप्रोच, कभी बात नहीं हो, हमको तो कभी बात ही नहीं हो। मीडिया में सिर्फ देखा, किसी ने बताया कि आपको काफ़ी गाली दे रहे हैं, हम लेते हैं उसका अपना हिसाब से गाली देता है, तो हम क्या कर सकते हैं। अभी तक जितना है हम सरकार को बात करेगा, उसके बाद अगर लीगल में जाएगा तो लीगल में जाएगा, डेमोक्रेटिक वे में तो डेमोक्रेटिक में। हम लोग कोई भी लेवल का जस्टिस के लिए, जस्टिस मांगने के लिए हम लोग रेडी है, चाहे कोर्ट में हो या आउट ऑफ कोर्ट में हो। सर, आप लोग का फाइट जो कब तक चलेगा? फाइट जो हम लोग का जब तक जस्टिस नहीं मिलेगा तब तक चलेगा। हम लोग को भी जस्टिस चाहिए, हम भी अरुणाचल का है। मतलब सर, आप 977 के लिए जस्टिस मांग रहे हैं? नहीं, 900 वैसे तो एस्पिरेंट तो बहुत ज़्यादा है, हजारों के संख्या में। आपको नहीं लगता है कि नल एंड वॉइड कर देने से अच्छा रहेगा? मेरा वही है सर जी, देखिए ऐसे 970 हम वही बोल रहे हैं, जो आदमी इनोसेंट है उसको आप किसी को जस्टिस देने के लिए किसी के साथ इनजस्टिस करना, ये कहाँ का जस्टिस है सर? मैं वही बोल रहा हूँ कि आप जस्टिस देना तो इक्वल दीजिए, आप इतना 1000 का बात करता है उसको भी जस्टिस दीजिए। लेकिन यहाँ पे जो 977 है या कोई लोग भी है, अपना अपना इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबल लिया है कि अगर हम गलत है तो अरेज कीजिए ना, अगर हम गलत है तो हमको जो प्रकार का इन्वेस्टिगेट करना कीजिए, अदरवाइज किसी का चोर के लिए, किसी को जस्टिस देने के लिए, 10-1 लाख को भी जस्टिस देने के लिए एक आदमी का साथ क्यों इनजस्टिस करना? हमारा संविधान में तो ऐसे कहीं नहीं लिखा, मैं विश्वास करता हूँ।